आपने देखुछंती न्यूज टाइम प्रो, इट रिवील्स द ट्रुथ। अनुगुल जिला समल थाना पुलिस और भ्राम्यमाण अबकारी दल गतकाली 8 तारिख रे विश्वस्त सूत्रु बेआईन कफ सिरप गच्छित थिबार खबर पाई समल ब्यारेज ओसीसी कॉलोनी निकट में मिलित रेड करी कोडेइन मिसिथिबा एस्कफ कफ सिरप 100 मिलीग्राम पैकिंग विशिष्ट 1168 बोतल जबत करछंती, जार परिमाण 116.8 लिटर हेबो। एही संदर्भ में एनडीपीएस एक्ट अधीन केस रुजु करा जाई अभियुक्त समल अंचल डाक्तर नायक को गिरफ करा जाइछि और अन्य अभियुक्तों को फेरार हेबारे सक्षम होइछि। पुलिस सविशेष अनुसंधान जारी रखिछि। ब्यूरो रिपोर्ट न्यूज टाइम प्रो।